the topic is basically calendars. यार हाँ हाँ जी, हाय कैसे हो? ओके, सो द टॉपिक इज कैलेंडर्स। अब देखो, कैलेंडर्स के अंदर हमें दो तीन चीज़ें समझनी है। फर्स्ट पॉइंट टू बी किप्ट इन माइंड इज ऑड डेज। व्हाट आर ऑड डेज? बेसिकली ये इट इज इक्वल्स टू, जेरी प्लीज ट्राई टू जस्ट वेट। कैन एवरीवन हियर मी? यस सर, यस सर। So what is odd days? Odd days is basically it is a remainder जो 7 से डिवाइड करके मिलेगा। लेट अस से आई हैव द वैल्यू 23। इफ आई डिवाइड इट बाय 7, सो दिस विल बिकम व्हाट? 2। सो 2 इज माय ऑड डे। इज दैट ओके? व्हाट एन ऑड डे इज? यस सर, यस आई। ओके, व्हाट इज एन ऑड डे? ऑड डे इज बेसिकली द रिमाइंडर व्हिच आई गेट ऑन डिवाइडिंग द नंबर बाय 7। 7 से डिवाइड करके जो भी रिमाइंडर आ जाएगा उसको हम क्या कहेंगे? ऑड डे। इज दैट ओके? इज दैट यस ओके? नाउ अगर हम बात करें एक नॉन लीप ईयर में, एक नॉन लीप ईयर में कितने डेज होते हैं? 365। तो इसका ऑड डे कितना आएगा? इसके ऑड डेज होंगे कितने? 1। एक लीप ईयर में कितने डेज होते हैं? 366। तो इसके ऑड डेज कितने होंगे? 2। ठीक है जी। इसके अलावा ऑलवेज कीप इन माइंड फॉर 100 इयर्स, 200 इयर्स, 300 इयर्स एंड 400 इयर्स द वैल्यू इज 5, 3, 2 एंड 0। 5, 3, 2 and 0. Sorry, 5, 3, 1. This is 1. Okay. I'm not sure about these two values right now. I'll check it and tell you again. So for as of now, we'll do this. And for the month of January, it is 3. February, depending upon whether it is a leap year or not, it will be either 0 or 1. For March it will be 1, for March it will be 3, for April it will be 2, for May it will be 3, for June 2, July 3, August 3, September 2, October 3, November 2 and December 3. Please note down these points. करेक्ट ओवर है, ये ठीक है बिल्कुल। नोट कर लिया बेटे सबने ऑड डेज? यस सर। ओके, अब हम में से कोई ऐसा जिसको अपना डेट ऑफ बर्थ तो बट ऑब्वियस से पता होगा, डे ऑफ बर्थ भी पता हो? यस सर। ओके, जस्ट टेल मी योर डेट ऑफ बर्थ, नॉट योर डे ऑफ बर्थ। जस्ट टेल मी योर डेट ऑफ बर्थ। 13th ऑगस्ट 1998।
1998. Okay, my simple question to you is which day of the week it was? Which day of the week it was? Now, how to find it? It is a slightly sluggish approach है, ठीक है? और ये क्वेश्चन आपने पेपर में तभी करना है जब आपके पास और कुछ ना हो करने के लिए. अब 1998 में मुस्कान का बर्थ हुआ है, तो उससे पहले कितने 100 ईयर्स कंप्लीट हो चुके थे? 1900 ईयर्स कंप्लीट हो चुके थे. अब इस 1900 को आपने बड़े से बड़े में ब्रेक करना है, बिगेस्ट से बिगेस्ट. ओके, तो कैन आई राइट इट लाइक दिस? 4 × 400 प्लस 1 × 300. कैन आई राइट इट लाइक दिस? यस सर. दैट इज 1600 प्लस 300. ठीक है. नाउ वी नो दैट इन 400 ईयर्स द ऑड डे इज 0, इन 300 ईयर्स द ऑड डे इज 1. सो द टोटल नंबर ऑफ ऑड डेज विल बिकम व्हाट? 1. Is the step clear to all of you? Anyone having any doubt? Now, after 1900 years, how many complete years were there? There were 97 complete years. Yeah. Okay. 1901 से लेके 1997 तक complete years हो गए. अब इन years के अंदर कुछ leap year रहे होंगे, कुछ non-leap year रहे होंगे. So how do we find leap years? Simply divide 97 by 4. Simply divide 97 by 4. So there will be 24 leap years. I'm writing down the quotient over here. When I divide 97 by 4, whatever is the quotient, I'm writing it down over here. And each leap year has 2 odd days. So in total, 48 odd days will be there. Is that okay? Yes, sir. Now, non-leap year, how many non-leap years will be there? 97 minus 24, total complete years may have subtracted the leap years. So this becomes what? 73. And each non-leap year has one odd day. So in total, 73 odd days will be there. Is that again okay? Yes, sir. Yes. Now, will come across the current year. अब मुस्कान का जो बर्थ हुआ था, it was in 98. So 98 के वो भी किसमें? 13th August को. So January के 3 odd days. February 98 was not a leap year, तो 0 odd days. February के बाद March will again be 3. April will be 2. May will be 3. June will be 2. July will be 3. Now, August ke kitne days use mein sirf? August ke days the 13. So, 13 ko 7 se divide karenge to kitna odd day aa jayega? 6. Is that okay? Yes. Now, yes. Add all of these odd days. Please add all of these odd days. Total odd days. 1 plus 48 plus 73. Okay, this was 23 over here in total. This 3 plus 0, 6, 8, 10, 13, 13, 16. 16 plus 6, 22. 3 and 3, 6, 9, 9, 12, 14, 16, 16, 22 over here. Okay, 144. So the total becomes what? 144? 3, 2, 5, 144. Yes. Now, again, finally divide this 144 by 7. So, this will become remainder. Final remainder is what? 4? Is that okay? Final remainder is what? 4. If the final remainder is 0, the birth is on Sunday, 1, Monday, 2, Tuesday, 3, Wednesday, 4, Thursday, 5, Friday, and 6, Saturday. Is that okay? तो हमारे वाले केस में क्या था? 4. 4 का मतलब क्या हुआ? Thursday. मुस्कान, day of birth was Thursday? Yes. सबको concept clear हो गया? Yes, sir. Please note it down.
Shall we do the next question? Okay, try to find out this one. 15th August 1947. Twenty-six, and want to know the day of the week. Sunday, absolutely wrong. Okay, so 15th August 1947, we are dealing with Friday. Very good, Muskan. So 1900 years. So again, I'll split it like this. One again. So it will be 1 into 0 plus 1 into 1. So it should be 1. Then it is like complete years. Complete years will be 46. So there will be leap and non-leap. First of all, find the leap years. That is 46. Ko divide karenge 4 se. We will be getting 11. Mm-hmm. 11 into 2 will be 22. So non-leap years will be what? 35. 35 mm-hmm. into 1 should be what? 35. Mm-hmm. Is that okay? Now, after this current year, in current year, January will be having how many days? 3. February will be having 0. March will be having 3. Okay. April 2. Mm-hmm. May 3. June 2. Mm-hmm. July 3.
Now August will be having 15 days, so 15 divided by 7 should be what? 1. So total number of odd days should be what? It should be 1 plus 22 plus 35 over here. 3 plus 36, 6 plus 2, 8, 10, 13, 16, 16 and 17. So adding them, it should become 15, 3, 3, 6, 7, 75. So dividing 75 by 7, I'll be getting the final remainder as 5, and 5 is for Friday. कहीं पे एक्स्ट्रा डाल दिया होगा आपने. रितिया आंसर आ गया आपका? यस सर. ओके अंकिता. अंकिता आंसर आ गया? ओके राइट ऑन द नेक्स्ट टाइप ऑफ क्वेश्चन. ये तो ये था कि अभी तक हमें एग्जैक्ट डेट और डे को मैच करना था, तो उसके बारे में बात हो रही थी. ठीक है, अब सेकंड टाइप ऑफ क्वेश्चन इज, राइट डाउन हाउ मेनी संडेज आर देयर, हाउ मेनी संडेज आर देयर इन जून, हाउ मेनी संडेज आर देयर इन जून 2004. How many Sundays are there in June 2004? अब देखो जो मंथ में संडेज होते हैं, इट कैन नेवर बी लेस देन 4, इट कैन नेवर बी मोर देन 5. आई बात समझ में? ठीक है, तो आंसर हमेशा 4 और 5 ही हो सकता है, और कोई आंसर नहीं हो सकता. अब 4 है कि 5 है, ये किस चीज पे डिपेंड करेगा कि फर्स्ट डे ऑफ द मंथ क्या था, वो संडे था कि मंडे था कि ट्यूसडे था? यस और नो? यस सर. ठीक है जी, तो बेसिकली इनडायरेक्टली उन्होंने क्वेश्चन हमसे पूछ लिया, 1 जून 2004 वाज विच डे? सबसे पहले ये निकालो, फर्स्ट जून 2004 क्या था? हाँ जी आंसर कोई 2004 का मतलब 2000 ईयर्स, तो मैं इसको डायरेक्टली क्या लिख सकता हूँ, 5 × 400 और 400 कितने हो जाएंगे, 0 ईयर्स. सो 0 और डेज आ गए 2000 के लिए. अब कितने कंप्लीट ईयर्स हो गए, 3 कंप्लीट ईयर्स, नन ऑफ देम वॉज अ लीप ईयर, सो ऑल ऑफ देम आर व्हाट, नॉन लीप ईयर. सो 3 × 1 वैल्यू क्या बन गई आपके पास, 3.
अब जून 2004 की अगर हम बात करते हैं तो जनवरी विल बी 3, फेब्रवरी विल बी 1, मार्च विल बी 3, अप्रैल विल बी 2, अप्रैल मई, मई विल बी 3, एंड फर्दर जून विल बी व्हाट 1, क्योंकि जून का एक ही दिन काम का आया था. सो टोटल ऑड डेज विल बी व्हाट 6, 3, यहीं पे ऐड कर रहा हूँ, 0 प्लस 3 3, 3 प्लस 3 6, 6 7, 10, 10 12, 12 प्लस 3 15, 15 प्लस 1 16, तो 16 को डिवाइड कर दें. सो 2 इज योर रिमाइंडर. सो 2 रिमाइंडर मींस व्हाट, इट वाज ट्यूसडे. तो अगर फर्स्ट को ट्यूसडे था तो फर्स्ट संडे कब आएगा? फर्स्ट संडे वुड बी 5 डेज आफ्टर इट, यस और नो? हाँ जी, यस अगर सर. फर्स्ट को ट्यूसडे था तो सिक्स को हमारे पास क्या आया? संडे. सिक्स के बाद क्या आएगा? थर्टीन को यस सर. संडे, थर्टीन के बाद 20th को संडे, और 20th के बाद कौन सा आएगा? 27th को संडे. और टोटल संडेज कितने हो गए आपके पास? 4 संडेज. इज दी क्वेश्चन क्लियर? यस सर. कर दूं आगे? ये जब जीरो आया उसके बाद थ्री डेज कंप्लीट. तो फोर बेटा फोर थोड़ी होंगे. फर्स्ट जून अगर आपका बर्थडे था तो पिछले क्वेश्चन में भी अगर आप देखो तो आप क्या कर रहे थे, जो ईयर आपका चल रहा होता है उससे पहले वाले साल कंप्लीट ईयर्स मांगते हैं ना हम, जैसे 2001, 2002 और 2003. हाँ, ओके. कर दूं आगे? यस सर. ओके, सो द लास्ट कैटेगरी ऑफ क्वेश्चन इन दिस इज, राइट डाउन, इफ 16th अक्टूबर, इफ 16th अक्टूबर 2012 वाज संडे, इफ 16th अक्टूबर 2012 was Sunday, then what is 31st December 2021? क्वेश्चन को पढ़ लीजिए एक बार अच्छे से. हाँ जी, पढ़ लिया क्वेश्चन सबने. अब सी व्हाट इज द डिफरेंस बिटवीन द प्रीवियस क्वेश्चन एंड दिस क्वेश्चन. पिछले क्वेश्चन में एग्जैक्ट डेट और डे पूछा था हमसे, एग्जैक्ट डे और डेट, जबकि यहाँ पे हमसे क्या पूछा गया है, कोई रेफरल डे के ऊपर, कोई रैंडम डेट उठाई उस पर कोई रैंडम डे जोड़ दिया, तो उसके हिसाब से आपको ये बताना है कि 31st December 2021 क्या हो सकता है, ठीक है? तो अब अगर हम देखें, आप एक कॉन्सेप्ट देखो, लेटर से आपका बर्थडे इस साल आप मंडे को सेलिब्रेट कर रहे हो, और नेक्स्ट ईयर अगर लीप ईयर नहीं है तो आपका बर्थडे कब चले जाता है? ट्यूजडे को, यस और नो? यस सर. ठीक है जी. और अगर नेक्स्ट ईयर लीप ईयर होता है तो वो बर्थडे कब शिफ्ट हो जाता है? मंडे से वेडनेसडे पे, ठीक है जी. तो कहने का मतलब है कि बीच में अगर एक नॉन लीप ईयर आ रहा है तो शिफ्टिंग हो रही है वन डे से, और अगर एक लीप ईयर आ रहा है तो शिफ्टिंग हो रही है टू डेज से, ठीक है जी. तो आपने बेसिकली अब इनके बीच में स्पैन गिनना है, जैसे अगर मैं बात करूँ 12 से 13, 13 से 14, 14 से 15, 15 से 16, 16 से 17, 18, 19, 20, 21. अब लेट अस से कि कितने कितनी शिफ्टिंग आती जाती है, लेट अस चेक. यहाँ पे वन की शिफ्टिंग आई होगी क्योंकि बीच में फेब्रवरी 13 आया होगा, और फेब्रवरी 13 इज नॉट अ लीप ईयर, इज दैट ओके? फेब्रवरी 13 इज नॉट अ लीप ईयर.
देन अगेन वन, देन अगेन वन. अब यहाँ पे शिफ्टिंग आएगी दो दिन की, क्यों? क्योंकि फेब्रवरी इनके बीच में, फेब्रवरी 16 आ जाएगा, 16th अक्टूबर 2015 से लेके 16th अक्टूबर 2016 के बीच में फेब्रवरी 2016 आएगा, और फेब्रवरी 2016 इज अ लीप ईयर, तो शिफ्टिंग कितने से हो गई? हो गई दो दिन से. ये पता लग गया सबको? अगेन वन डे, वन डे, वन डे. अब यहाँ पे फिर से शिफ्टिंग कितने दिन से हो गई होगी? दो दिन से. हेलो. एंड इधर वन डे से. तो बेसिकली जब आप 16th अक्टूबर 2021 पे पहुंच चुके हो तो कितनी शिफ्टिंग हो चुकी है? 1, 2, 3, 5, 6, 7, 8, 10, 11. तो टोटल में 11 हो चुके शिफ्टिंग. ये और डेज आ गए 11 बेसिकली. लेकिन अभी हमें और आगे कहाँ जाना है? 16 दिसंबर 2021 तक. तो अब अक्टूबर के कितने दिन और बचे? अक्टूबर के 15 डेज अभी और बचे हुए हैं. तो 15 डिवाइड बाय 7 कितने और डे आ गए अक्टूबर के? 1. नवंबर के 31 डेज हैं तो 3 और डेज, और दिसंबर के 31 डेज ही ले रखे उन्होंने तो कितने और डेज हो गए? 3 ऑड डेज. सो टोटल में मेरे पास जो ऑड डेज बने हैं वो क्या बने हैं? 11 हैं, 1 हैं, 3 हैं, 3 हैं. तो टोटल में कितने हो गए आपके पास? 18 ऑड डेज. अब 18 को अगर आप 7 से डिवाइड करोगे, 7 2 14, तो रिमाइंडर कितना आ गया? 4. तो बेसिक फाइनल शिफ्टिंग जो आई है वो 4 डेज में आई है. अब संडे के अंदर 4 डेज ऐड करो. ये ऐड क्यों कर रहा हूँ? क्योंकि टाइम आगे का था. अगर ये टाइम पीछे का होता तो 4 डेज सब्ट्रैक्ट करता मैं. तो अब यहाँ पे अगर हम देखें तो क्या बनेगा आपके पास संडे के बाद? मंडे, ट्यूसडे, वेडनेसडे, थर्सडे. सो माय सिंपल आंसर वुड बी व्हाट? दिस इज थर्सडे. अनुज, नवंबर में 3 ऑड डेज कैसे आए? नवंबर में तो 2 नहीं होते. नवंबर, हाँ जी, गलती हुई है भाई यहाँ पे. नवंबर विल बी 2, ये 3 आ जाएगा बेटा यहाँ पे. चेंज करो इसको, दिस इज 2. ये गलती हो गई अपने से. 17. 2 का मतलब क्या हुआ बेटा? आंसर शुड बी वेडनेसडे. क्लियर हो गया सबको? यस सर. यस सर. You're advising not to do this question if you don't have enough time, right? हाँ, exactly. Okay, Ankita का question है कि भाई in case हमें पूछ लिया जाए कि कितने सालों के बाद calendar repeat करेगा, कितने सालों के बाद, ठीक है जी? अब आप ये देखिए कि calendar repeat कब करता है? जब odd days zero हो जाए, ठीक है जी? जब odd days क्या हो जाए? Zero. और odd day होता क्या है? When the remainder is zero. On dividing the number by 7. तो basically अगर आप देखो, मैं ये सारी values add कर रहा हूँ, ये वाली 1+1 and so on, ये सारी values मैं add करता जा रहा हूँ. अब मेरे पास यहाँ पे total कितना बना था? 17. मेरे को ये odd days आगे और continue रखने पड़ेंगे, जैसे 21 से 22 का 1 लेना पड़ेगा, फिर 22 से 23 का 1 लेना पड़ेगा, फिर 23 से 24 के 2 days लेने पड़ेंगे. ये मैं so on कब तक add करता रहूँगा? जब तक मेरे पास पहली बारी कोई 7 का मल्टीपल ना बन जाए एज अ सम, ठीक है जी? जहां पे मेरे पास 7 का मल्टीपल बन जाएगा एज अ सम, मैं वहीं पे रुक जाऊंगा. क्योंकि जहां पे टोटल सम 7 का मल्टीपल बन गया, वहां पे क्या होगा मेरे पास? ऑड डेज विल बिकम 0. एंड ऑड डेज 0 का मतलब क्या हो गया? कि वो कैलेंडर रिपीट होना शुरू हो गया. इज दैट क्लियर टू यू अंकिता? यस सर. ओके, चलिए एक क्वेश्चन लास्ट और करते हैं. Write down, if 2nd October 2024 is Monday, then what is 15th August 2012? एक बार ट्राई करिए इस क्वेश्चन को खुद.
थर्सडे हाँ थर्सडे थर्सडे ओके लेट अस चेक। अब इसके अंदर हमें ना रिवर्स में चलना पड़ेगा। हाउ डू वी डू दिस? जैसे 2024, फिर 23, 22, 21, 20, 19, 18, 17, 16, 15, देन इट इज 14, 13 एंड फाइनली इट इज 12। तो अगर मैं बैकवर्ड चलूँ 2024, अब आप देखो बैकवर्ड चलते हुए ध्यान रखना है आपने कि बीच में फेब्रवरी आ रहा है कि नहीं आ रहा। तो यू कैन सी दैट फेब्रवरी आ रहा है बीच में हमारा, इज दैट ओके? फेब्रवरी आ रहा है हमारे पास, बैकवर्ड चलती है हाँ जी आ फेब्रवरी रहा है ट्वेंटी फोर आ रहा है। तो यहाँ पे यस सर दो दिन का शिफ्ट आना चाहिए था, यहाँ राइट पे वन डे का शिफ्ट, वन डे, यहाँ पे फिर से 2 डेज। अब आप यहाँ पे देख सकते हो कि वो पैटर्न जो है चलना स्टार्ट हो जाएगा ट्रिपल वन टू का। तो आपको ना इतना सोचने की जरूरत नहीं पड़ती उसके बाद, अगर स्पैन बड़ा भी हो जाएगा ठीक है जी, तो आपको सोचने की जरूरत नहीं पड़ेगी। अगेन इट विल बी वन वन एंड वन, इज दैट ओके? ठीक है जी। तो आपके पास शिफ्टिंग कितने दिन की आ गई? 2 + 1 = 3, 15 4 5 7 8 9 10 12। 12 + 3 कितना हो गया जी? 15। और यहाँ पे आप कहाँ आ गए हो? 2 अक्टूबर पे आ चुके हो। अब अक्टूबर के और कितने दिन लगेंगे? एक दिन रह गया अक्टूबर का, 1 अक्टूबर। अब अक्टूबर से पीछे जाएंगे तो सितंबर पूरा यूज हो जाएगा। सितंबर 30 / 7, 2 odd days। अब सितंबर से पीछे अगर मैं जाऊंगा तो अगस्त के कितने दिन यूज होंगे? 16 days ऑफ अगस्त, ठीक है जी। तो कितना आ गया? 2। तो नेट आंसर क्या बना आपके पास? 2 + 2 = 4, 4 + 1 = 5। सो टोटल में ऑड डेज हुआ 20। 20 को इफ आई डिवाइडेड बाय 7 देन इट बिकम्स व्हाट? 6। सो 6 days का शिफ्ट आना चाहिए इन रिवर्स। मंडे से 6 दिन पीछे गिनते हैं जी, संडे, सैटरडे, फ्राइडे, थर्सडे, वेडनेसडे, ट्यूसडे, ठीक है जी। सो माई आंसर शुड बी वॉट? ट्यूसडे। क्लियर हो गया बेटा सब? ऋतिक इज इट क्लियर टू यू? यस सर। अंकिता? यस सर। मुस्कान आपको क्लियर है? यस। करूँ आगे? टेल मी विच ऑफ द फॉलोइंग इज अ लीप ईयर, विच ऑफ द फॉलोइंग इज अ लीप ईयर। लीप ईयर होता क्या है? डिवाइड बाय 4। तो कौन सा लीप ईयर है इनमें से? 100। क्यों? जैसे 200 नहीं डिवाइजिबल है 4 से? यस सर सॉरी, 100 नहीं है, 400 नहीं है, सर भी है, सारे हो गए लीप ईयर। बट सारे हो गए। यस सर। बट द आंसर इज 400, ठीक है जी। क्यों? अब देखो सेंचुरी ईयर्स के लिए जितने भी सेंचुरी ईयर्स होते हैं तो वो 400 से डिविजिबल होने चाहिए, देन ओनली दे आर अ लीप ईयर। वेयर एज फॉर नॉन सेंचुरी ईयर्स दे शुड बी डिविजिबल बाय 4। पता लग गया सबको? ओके।